एक कुत्ता बहुत गरीब होता है। वो अपनी एक छोटी सी गाड़ी को साफ करता है और उसको देखकर अमीर कुत्ते उसको देखकर चिढ़ाते हंसते हैं। वो उनको देखकर रोने लगता है। फिर वो तरबूज बेचकर मेहनत करके पैसे कमाता है। उसके बाद फिर वो आइसक्रीम बेचकर और भी ज़्यादा मेहनत करके 5 सेकंड में पैसे लेके वहाँ से चला जाता है। फिर वो केले की दुकान पर काम करके सारे पैसों को जमा करके कार वाले को देकर एक नई कार ले लेता है। उसको देखकर वो अमीर कुत्ते हैरान हो जाते हैं। इसलिए कहते हैं कि हमें रोने की जगह मेहनत करनी